अस्सलाम वालेकुम, मैं बिलाल और आज मैं मौजूद हूँ जे ब्लॉक पार्क सिटी इस्लामाबाद में। और यहाँ पे हमारे पास 5 मरले का प्लॉट अवेलेबल है फॉर सेल के लिए। अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से या घर बनाने के लिए लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ले सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जे ब्लॉक की लोकेशन के बारे में आपको बताता चलूँ। ये जे ब्लॉक ओवरसीज़ ब्लॉक, सामने जो आपको घर बने हुए नज़र आ रहे हैं काफ़ी ग्रे स्ट्रक्चर, ये ओवरसीज़ ब्लॉक है। और इसके ऑपोजिट की बात की जाए तो ये सारे जे ब्लॉक के प्लॉट्स हैं। जे ब्लॉक की लोकेशन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि ये सबसे हाइटेड प्लॉट है और इसमें स्ट्रीट बोर्ड लगे हुए हैं, ग्रीन बेल्ट बिल्कुल तैयार है और इसके स्ट्रीट लाइट्स लगी हुई हैं। यहाँ पे फैमिलीज रह रही हैं और इसके अलावा कारपेट रोड मौजूद हैं। और अगर इन रोड्स की बात की जाए तो ये 40 फुट रोड है। सीवरेज के पाइप वगैरह सब बिल्कुल तैयार हैं। पोजीशन प्लॉट है और हाइटेड प्लॉट है और इसके अलावा सॉलिड प्लॉट है, कोई फीलिंग वगैरह नहीं है। अगर आप एज इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से या ख़रीदना चाहते हैं घर बनाने के लिए तो ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए ओवरसीज़ ब्लॉक में आपकी फ़ाइल है, अगर आप फ़ाइल दे के ये प्लॉट ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। ये आपको जो पाइप नज़र आ रही हैं ये वाटर पाइप हैं जो सोसाइटी पानी डिलीवर करती है। इलेक्ट्रिसिटी की तारें बिल्कुल इसमें पोजीशन बिल्कुल हर चीज़ इसमें आपको मिलेगी। और इसके अलावा सामने फैमिलीज़ भी रह रही हैं। ये सामने घर काफ़ी तेज़ी से बने हैं, ग्रे स्ट्रक्चर बने हैं। और ये सामने जो है ओवरसीज़ ब्लॉक है पार्क सिटी इस्लामाबाद। अगर इस प्लॉट की डायमेंशन की बात की जाए तो ये 25 बाय 45 है। और इसके अलावा अगर आपको पेयर प्लॉट चाहिए या 10 मरले का प्लॉट चाहिए तो आप रब्ता कर सकते हैं। अगर इसकी डिमांड प्लॉट की बताई जाए तो इसकी डिमांड हमारी 73 है। पोजीशन चार्जेस पेड हैं, ऑल लीज क्लियर है। अगर आप ओवरसीज़ की फ़ाइल दे के ख़रीदना चाहते हैं तो आप ज़रूर ख़रीद सकते हैं। ये जो घर आपको बनता हुआ नज़र आ रहा है ग्रे स्ट्रक्चर, इसके साथ बिल्कुल पार्क है और इसके अलावा बिल्कुल साथ ही 2-3 मिनट के फासले पर कमर्शियल ओवरसीज़ कमर्शियल और मस्जिद बनेगी। और इसी तरह आप इधर आगे सीधे जाते हैं तो सामने जो बिल्डिंग बने हुए घर बने हुए नज़र आ रही हैं ये आपका बेरियन एन्क्लेव है। तो हाइटेड प्लॉट है। अगर व्यू की बात की जाए तो ये मार्गला की पहाड़ियाँ आपको देखने को मिलती हैं, तो व्यू इसी तरह का आपको ओपन मिलेगा। और सबसे ये हाइटेड प्लॉट है और लैंड भी सॉलिड है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।